हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं मनीषा और आज मैं लेकर के आई हूं कि बच्चों को सर्दी और खांसी में हम कैसे बचा सकते हैं। क्या क्या कारण हैं जिससे कि हम अपने बच्चों को सर्दी और खांसी हो जाती है और क्या क्या उपाय हैं जिससे कि हम अपने बच्चों को सर्दी और खांसी से दूर रख सकते हैं। तो आज मैं यही वीडियो आपके सामने लेकर के आई हूँ। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि किन कारणों की वजह से बच्चों को सर्दी और खांसी हो जाता है। देखिए, सर्दी खांसी जुकाम ऐसी चीज़ है कि जो फैलती है, जो एक ऐसा वायरस है कि जो एक दूसरे से फैलता है। अगर घर में किसी भी फैमिली मेम्बर को या मम्मी पापा को या भाई बहन को किसी को भी कोल्ड या कफ है तो उससे वो दूसरे व्यक्ति को भी हो जाता है। इसी तरह ये बच्चों में भी फैलता है। अगर किसी को भी मान लीजिए मुझे कोल्ड या कफ है और मैं अपने बच्चों को बार बार छू रही हूँ या मैं उसके सामने छींक रही हूँ तो ये वायरस उसके भी बॉडी में जा सकता है, जिससे उसे भी सर्दी या खांसी या जुकाम हो सकता है। तो ऐसे व्यक्ति को बच्चे से दूर रखें या उसके पास ना जाने दें। और दूसरा कारण है कि अगर आप अपने बच्चे को काफ़ी दूषित वातावरण में लेके जाती हैं या कैसे कहीं ऐसी भीड़ भाड़ वाली जगह पे लेके जाती हैं जहाँ जहाँ की वायु बहुत दूषित है या बहुत गंदी है, तो जब बच्चा सांस लेता है तो जो धूल के कण है, जो गंदगी है, वो बच्चे की बॉडी में भी चला जाता है, जो कि बच्चे के लिए काफ़ी हार्मफुल है और बच्चे को सर्दी या जुकाम हो सकता है। अब आप जानते हैं कि क्या ऐसे घरेलू उपाय हैं जिससे कि आप अपनाकर अपने बच्चे को काफ़ी आराम दे सकती हैं या उसे राहत पहुंचा सकती हैं सर्दी जुकाम में। देखिए, एक तो है अजवाइन और दूसरा है मस्टर्ड ऑयल। ये दोनों चीज़ें बच्चे की बॉडी को काफ़ी गर्म रखती हैं और सर्दी जुकाम को आगे बढ़ने नहीं देती। लेकिन जब शुरुआती दिनों में जब आपको लग रहा है कि बच्चा बार बार छींक रहा है या हल्की हल्की नाक बह रही है तो आप इसका यूज़ कर सकती हैं। तो आइए जानते हैं कि आप अजवाइन को कैसे यूज़ कर सकती हैं। तो पहले आप उसको गर्म कर लें, उसको पीस के एक शीशी में रख लीजिए। जब भी बच्चा आपकी गहरी नींद में सो रहा है तो आप उसके सिर के ऊपर रख लीजिए। पहले सरसों का तेल लगाइए, उसके ऊपर अजवाइन रखिए, उसके ऊपर फिर से सरसों का तेल लगा दीजिए। ये बच्चे की सर्दी जुकाम को बहुत अच्छे से एब्जॉर्व कर लेता है, पूरा सोख लेता है और उसको आगे नहीं बढ़ने देता है। अब मस्टर्ड ऑयल का कैसे उपयोग करेंगे। देखिए, मस्टर्ड ऑयल को पहले आप एक पतीले में ले लीजिए, एक बाउल या एक गिलास ले सकती हैं। उसमें 4 से 5 कली लहसुन का डाल दीजिए और 1 चम्मच अजवाइन डाल दीजिए, 1 चम्मच मेथी डाल दीजिए और उसे गुनगुना कर लीजिए। गुनगुना करने के बाद आप उसे ठंडा कर लीजिए ऑयल को और फिर उसे छान के एक शीशी में रख लीजिए। जब भी आप बच्चे की मालिश कर रही हैं 2 बार या 3 बार तो उस तेल से मालिश करिए। ठंडी में या सर्दी जुकाम में उसके पैरों के तलवे में अच्छे से लगाइए, उसकी छाती पे लगाइए, उसके सिर पे लगाइए, उसके बैक साइड में पीठ पे लगाइए। ये भी काफ़ी राहत देता है बच्चे के सर्दी जुकाम में। और आप नेसोक्लियर एक ड्रॉप आती है जो कि ज़्यादातर डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। ये भी बच्चे के सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत देती है। आप इसे दिन में 3 से 4 बार डाल सकती हैं 2-2 घंटे के अंतराल पे। आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराते रहिए जिससे कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी ना हो और बच्चा हाइड्रेटेड रहे। दोस्तों, ये हैं मेरे कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस जो कि मैं अपने बच्चे के लिए भी यूज़ करती हूँ और उसे मैंने देखा है कि उसे काफ़ी आराम मिलता है। आई होप कि ये उपाय आपको भी काफ़ी लाभदायक काफ़ी फ़ायदा पहुँचाएँगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।